क्या दिक्कत हो रही है आपको? मेरे शोल्डर में पेन हो रहा और बैक में पेन हो रहा। कब से हो रहा था? ये काफ़ी टाइम से हो रहा मेरे। ठीक। सर कैसा फील कर रहे हैं आप? बहुत रिलैक्स फील कर रहा हूँ मैं। और क्या कुछ कहना चाहेंगे? जो लोग डरते हैं कपिंग नहीं कराना चाहिए, डर लग रहा है तो फार कपिंग से, जो लोग डरते हैं फालतू का डरते हैं, यहाँ आके तो बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत आराम मिला। थैंक यू।